कर रहे हो वैसे। और उम्र क्या हो गई? 23 साल। आपके 30 तारीख को आए थे पहले? हाँ। और 15 दिन हुआ? हाँ। तो उसमें आपका क्या क्या ट्रीटमेंट हुआ था? पेट का, हाथ का। तो अभी कुछ भी नहीं है ना? नहीं। ओके, कोई तकलीफ है तो जरा से बता दो। नहीं है। बिल्कुल नहीं है।